जनरल एएफ ड्रॉप्स छोटे बच्चों की कॉमन कोल्ड की दवा 6 महीने से 2 साल तक के बच्चों में उपयोग। रनी नोज, नोजल एंड साइनस कंजेशन, इची एंड वाटरी आइज और स्नेजिंग छींके आने पर देना। जनरल एएफ ड्रॉप्स के ईच ml दवा में क्लोरोफेनामाइन मेलिएट 2 mg, फिनाइलफेराइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg डाला गया है। कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स दिखने पर बच्चों को देना है उसकी एज और वेट के अकॉर्डिंग डॉक्टर की सलाह से। थैंक यू सो मच।